Hello, fifth class. I am Kiran Singh from Suraj School Rewari is here to explain the remaining part of chapter 4. First, joints. Joint is the place where two or more bones meet or join together. This is called joint. There are four main types of joints in our body. First, hinge joints. This type of joints allow the movement in one direction only, like in our elbow, knees, toes and fingers. हम अपनी फिंगर्स को, अपनी एल्बो को और अपनी नी को सिर्फ एक सिंगल डायरेक्शन में ही मूव कर सकते हैं. इसे हम कहते हैं हिंज जॉइंट. हिंज जॉइंट लाइक ऑल्सो अ डोर की किसी एक सिंगल डायरेक्शन में ही मूव करता है, या तो वो आगे जाता है या फिर वो पीछे की साइड जाता है. सेकंड, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट. बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स इज ए जॉइंट इन विच ए बॉल लाइक structure bone fit into a socket like structure in the other bone. It's allow the movement in all direction, like in our shoulder and our hips. हमारी बॉडी में, हमारे शोल्डर में और हमारे हिप में बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स होता है. इसीलिए हम अपने आर्म को, अपने हाथ को ऑल डायरेक्शन में फ्रीली मूव कर सकते हैं. अगर हमारे शोल्डर में और हिप में सिंगल डायरेक्शन मूव कर सकते हम, तो क्या हम अपने हाथ से सारे काम कर सकते थे? नहीं कर सकते थे, क्योंकि बॉल एंड सॉकेट जॉइंट्स है यहाँ पर. इसीलिए हम अपने हाथ को किसी भी डायरेक्शन में घुमा सकते हैं और हम अपने सारे वर्क कर सकते हैं डेली लाइफ के. थर्ड इट इज पिवेट जॉइंट. पिवेट जॉइंट क्या होता है कि हमारे नेक में होता है, और ये जो जॉइंट्स होते हैं वो केवल रोटेशन में ही हम अपने गर्दन को, अपनी नेक को मूव कर सकते हैं. इसमें क्या होता है, जो राउंडेड सरफेस होती है वो दूसरी बोन के अंदर फिट होती है, जिससे कि हम उसको घुमा सकते हैं अपनी नेक को. यानी कि जो ये जॉइंट है वो कहाँ होता है हमारी बॉडी में? बिटवीन द नेक एंड द हेड. यानी कि जो हमारा स्कल है वो हमारी बैकबोन से किस जॉइंट से जॉइंट होता है? पिवेट जॉइंट से. नेक्स्ट इज ग्लाइडिंग जॉइंट्स. ग्लाइडिंग जॉइंट्स हमारे पाल्म और हमारी रिस्ट में होता है. ये होता है जैसे कि हमारी रिस्ट की बोन्स हैं वो एक दूसरे से जॉइन है. यानी कि जो ये ग्लाइडिंग जॉइंट्स हैं इसको हम स्लाइडली ही मूव कर सकते हैं. यानी कि हमारे एंकल्स और हमारे रिस्ट में कौन सा जॉइंट है? ग्लाइडिंग जॉइंट्स. सेकंड टॉपिक इज सर्कुलेटरी सिस्टम. Circulatory system is responsible for the transportation of substance to and from various parts of the body. In this system, heart, blood and blood vessels consist. Firstly, heart. Heart is a hollow cone-shaped muscles located between the lungs and behind the sternum. इट इज़ ए मसल्स ऑर्गन. यानी कि जो हमारा हार्ट है वो किससे बना हुआ है? मसल्स से बना हुआ है. जो हमारा हार्ट है वो लेंथ वाइज भी 2 पार्ट्स में डिवाइड होता है, और इसमें वॉल्व होते हैं जिससे कि हमारा ब्लड फ्लो कर सके. जो ऊपर के 2 चैम्बर्स होते हैं इनको हम कहते हैं ऑरिकल्स, और जो नीचे के 2 चैम्बर्स होते हैं इनको हम कहते हैं वेंट्रिकल्स. जो मेन फंक्शन है हमारे हार्ट का वो क्या होता है? पंप ब्लड थ्रू आउट द बॉडी. यानी कि हमारे पूरी बॉडी में ब्लड को कौन सर्कुलेट करता है? हार्ट. सेकंड पार्ट है सर्कुलेटरी सिस्टम का
ब्लड। ब्लड आपको सभी को पता है कि एक रेड कलर का फ्लूइड है हमारी बॉडी के अंदर, जो पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है। लेकिन इस ब्लड में भी एक लिक्विड पार्ट होता है और बहुत सारी सेल्स होती हैं। सेल्स मीन्स जैसे कि आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। आरबीसी मीन्स रेड ब्लड सेल्स, डब्ल्यूबीसी मीन्स वाइट ब्लड सेल्स। और ये जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं वो इन्फेक्शन से फाइट करती हैं, या फिर जो भी हमारे अंदर जर्म्स आते हैं उनसे फाइट करती हैं और हमारी बॉडी को डिजीज से प्रिवेंट करती हैं। नेक्स्ट, प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स भी हमारी बॉडी में ये ब्लड के अंदर एक सेल्स होती हैं जो ब्लड क्लॉटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। अगर हमें कभी चोट लग जाती है तो आपने देखा होगा जो ब्लड है वो थोड़ी देर के बाद अपने आप से निकलना बंद हो जाता है। वो किस लिए बंद हो जाता है? क्योंकि जो ये प्लेटलेट्स हैं वहाँ पर आ जाती हैं और एक नेट बना लेती हैं जिससे कि ब्लड को बाहर नहीं आने देती हैं और ब्लड को बहने से रोकती हैं। ए लिक्विड पोर्शन of the blood dissolve nutrients and other substances that are the required by the other parts of the body and transport them to those parts. Similarly, it carries away and waste material from the different parts of the body. Next part, blood vessels. हमारी बॉडी के अंदर ब्लड को फ्लो करने के लिए, यानी कि जो हमारा ब्लड फ्लो होता है उसके लिए क्या होते हैं हमारी बॉडी के अंदर? ब्लड वेसल्स होती हैं। ब्लड वेसल्स होती हैं मेनली 3 टाइप्स की: आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज। आर्टरीज वो ब्लड वेसल्स होती हैं जो हमारे ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से पूरी बॉडी को सप्लाई करती हैं, उन्हें हम कहते हैं आर्टरीज। मीन्स blood vessels that carry oxygen rich blood from the heart to the different parts of the body are called arteries. veins वो blood vessels होती हैं जो पूरी बॉडी से ब्लड को वापस हार्ट को देती हैं ऑक्सीजन रिच होने के लिए। these are called veins. means blood vessels that carry oxygen deflect blood from the different parts of the body to the heart are called veins. When arteries reach an organ, they branch into very fine tubes are called capillaries, and these capillaries provide the blood to the every cell of the body. एंड नेक्स्ट टॉपिक, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड। यानी कि जो ये हमारी बॉडी में है वो किस तरह से सर्कुलेट होता है हार्ट से लेकर पूरी बॉडी में। सबसे पहले आपको पता है कि जो हमारा हार्ट है वो हमारे लेफ्ट साइड में है बॉडी में। यानी कि सबसे पहले हार्ट क्या करता है? ऑक्सीजन रिच ब्लड पूरी बॉडी में पंप करता है। उसके बाद क्या होता है? The body takes oxygen from the blood and use it and turn it release carbon dioxide and waste into the blood, and returning blood enter the right auricle which pours it into the right ventricle. Blood is pumped to the lungs by the right ventricle for removal of carbon dioxide and enriched with oxygen. यानी कि जो वापस वेन्स से ब्लड हार्ट में जाता है तो क्या होता है, यहाँ पर जितने भी हमारी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड इकट्ठा हुई थी वो पूरी रिलीज हो जाती है बाय द नोज, लंग्स के थ्रू होते हुए। नेक्स्ट क्या है? जो ऑक्सीजन रिच ब्लड है वो फिर से एंटर करता है हमारे हार्ट में और हार्ट फिर से पूरी बॉडी में ब्लड को सप्लाई करता है और यही प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता रहता है और हमारी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट होता है। नेक्स्ट टॉपिक इज हार्ट साउंड। आपने देखा होगा जब आप मान लिया फ्रीली बैठे हैं या रेस्ट में बैठे हैं तो आपको हार्ट बीट अपनी सुनाई नहीं देती है, लेकिन जब आप रन करते हो या फिर आप मान लिया स्टेयर्स पर अप डाउन किया है आपने
तब अपनी हार्ट बीट को आप इजीली सुन सकते हो। हार्ट बीट आर द रिलैक्सेस एंड कॉन्ट्रैक्ट while pumping the blood. This relaxation and contraction of the heart is known as the heartbeat. And we can feel our heartbeat by the placing our hand on the left side of our chest. The heartbeat of an adult human being at rest is between 65 to 75 per minute, but it increases when a person is doing some physical activity. We can listen to our heartbeat clearly with the help of an instrument called स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप वो होता है जैसे कि आप कभी कभी बीमार हो जाते हो और डॉक्टर आपकी चेस्ट को चेक करता है कानों में लगाकर, वो कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है, उसे हम कहते हैं स्टेथोस्कोप। आई होप यू अंडरस्टैंड। थैंक यू।